सलाम बा, सलाम। कैसे हो बा? अल्लाह गरम है बा। आप सुनाओ। क्या सुनावे भाई, आपको तो कुछ समझ ही नहीं आता। कहाँ जावे कहाँ अपन भाई। क्यों बा, ऐसा क्या हो गया? काका, ऐसा जोरदार मौसम हो रहा है, मैंने घर वालों को बोला है गर्मा गर्म पकोड़े तो बना कर खिलाओ। अबे साले। तो फिर? तो फिर क्या, बोला सबर करो, लाइट आती है तो बना कर देते हैं। हाँ तो सही है ना बा। बात सही तो है, पर लाइट आई, गैस चले गई। ओहो।